में भाई इसी चीज़ का मज़ा है। देखो सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। उम्मीद होगा आप सब लोग अच्छे होंगे। भाई साहब, आज मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ ना, इसकी रॉ आवाज़ जो है ये आवाज़ करती है, वो भी ट्रैक मोड पे। सुनो आप लोग, हल्का हल्का विंड ब्लास्ट भी आएगा, ये तो मेरे को पता है। उतनी रॉ नहीं सुनने को मिलेगी, लेकिन आपको मिलेगी सुनने को। बस मैं यहाँ से पहुँचता हूँ शहीद पथ पे, और फिर उसके बाद आप लोगों को मैं सुनाता हूँ कि कैसी ये बाइक अपने इंजन की आवाज़ से आपको एड्रेनलिन देती है, आपको फील देती है ना, स्पीड का। तब वो आपको मज़ा आएगा, समझे। तो बस मैं पहुंचता हूँ भाई सीधा शहीद पथ पे, फिर आप लोगों से मिलता हूँ। जैसे चढ़ने वाला रहूँगा, अरे भैया आराम से उड़ा दोगे क्या। रात में भाई इसी चीज़ का मज़ा है। देखो इस चीज़ का, समझे। और भाई के पास मिरर होते हुए भी वो यूज़ तो करेगा नहीं, कोई मतलब है नहीं उस मिरर का। भाई देती क्यों है कंपनियां, मैं तो यही नहीं समझ पा रहा हूँ। और ट्रैफिक खूब पेल गए भाई इस पे। भाई साहब इतना ट्रैफिक है इस पे। जर्मन सर, जर्मन ब्रो, कुछ भी कहो, जर्मन इंजन की बात ही अलग होती है ना। ये जर्मन इंजन है भाई, इंडियन इंजन नहीं है, पहले बता दे रहा हूँ आप लोगों को। इंडियन इंजन होता तो अलग आवाज़ होती, जर्मन्स की अलग आवाज़ है। और जापानीज़ की तो भाई साहब स्मूथ है, स्मूथ है। जैसे स्मूथ का एक लेवल होता है ना, वो उस लेवल को भी पार कर चुके हैं वो लोग। आऊँ क्या आगे तक। एड्रेनलिन जो है ना, वो सर से मतलब पता नहीं कहाँ से निकल के कहाँ कहाँ तक चला जाता है भाई। मैं तो इसका समझ ही नहीं पाता हूँ क्या इसका केमिकल फार्मूला है एड्रेनलिन का। बस एक शब्द मैंने सुन लिया है, उसी को मैं बड़बड़ाते रहता हूँ कभी कभार। हालांकि मेरे दिल को काफ़ी सुकून मिलता है भाई। इधर ले लेते हैं भाई, लेफ्ट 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 लेफ्ट। गजब ब्रो, गजब फील आ जाता है भाई इस बाइक के साथ। मतलब
अलग ही फील है इस बाइक का, मतलब बहुत ही अलग फील, मतलब ही मतलब है इसका भाई। लेकिन भाई यार मज़ा आ गया मेरे को आज। वो जो इसकी आवाज़ है ना यार, वो आवाज़ ही इसको बेहतर बनाती है बाइक्स में। सही बताऊं तो लिटरली बहुत बेहतर बनाती भाई। आई रियली लाइक इट। और भाई कौन कौन इस जगह पे आ चुका है जल्दी बताना कमेंट करके, ठीक है? इस जगह से मेरे को निकलने से पहले बता देना कि कौन कौन यहाँ पे आ चुका है। सीजी सिटी वेटलैंड, जल्दी बताओ। यहाँ व्हीली मारना मना है, पता है आप लोगों को? तीसरे गियर में भाई 90 प्लस, अलग ही भाग रही मेरी बाइक। वाह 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 वाह। और ये उल्टे जो आते हैं ना भाई, इनको मैं एक्स्ट्रा गाली देने की कोशिश करता हूँ। तो बस भाई इस ब्यूटी का सफ़र यहीं तक हमारे साथ। तो बस भाई इस ब्यूटी का सफ़र यहीं तक। अब इस वीडियो में आपसे लेते हैं अलविदा। मतलब मैं कितना सिंसियरली तरीके से आप लोगों को बाय बोल रहा हूँ। मतलब आज तो भाई सब्सक्राइब करना बनता है ना, करो ना भाई सब्सक्राइब। और आवाज़ सुनोगे इसकी एक बार? तो सुनाता हूँ। बस इससे ज़्यादा नहीं, मैं रैप नहीं करता ना, तो मुझे पसंद नहीं है, ठीक है? तो बस बाय बाय।